आपने कभी न कभी ट्रेन के आखिरी बोगी के पीछे यक्स का निशान बना हुआ जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है इसका मतलब होता क्या है? चलिए मैं आपको बताता हूँ। दरअसल ये इंडियन रेलवे का एक कोड है जो सिक्योरिटी और सेफ्टी के पर्पज से ट्रेन के आखिरी डिब्बे पर बनाया जाता है। अगर किसी ट्रेन पर ये निशान नहीं होता है तो इसका मतलब होता है कि ट्रेन में कुछ प्रॉब्लम है या ट्रेन का कोई डिब्बा पीछे छूट गया है, और ये रेलवे स्टाफ के लिए एक तरह से अलर्ट का काम करता है। यक्स के साथ एक बोर्ड और भी लगा होता है जिस पर यल भी लिखा होता है, जिसका फुल फॉर्म होता है लास्ट व्हीकल, यानी ट्रेन का आखिरी डिब्बा। अगर किसी मामले में ट्रेन के आखिरी डिब्बे पर इन दोनों में से कोई भी संकेत नहीं होता है तो इससे साफ साफ पता चलता है कि ट्रेन के कुछ आखिरी डिब्बे पीछे छूट चुके हैं, जिसे देखते ही रेलकर्मी अपने अपने काम पर लग जाते हैं।